हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं इस पे वीडियो बनाने वाला हूँ। ये है फोर्ड फीगो 2012 मॉडल। तो इसका जो मसला है, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये गियर बिल्कुल फ्री हो चुका है, मतलब ऐसे ही शिफ्ट हो रहा है। इसका जो ये लॉक है बिल्कुल फ्री हो चुका है, ये ऐसे ही। तो जिसकी वजह से ये जो चाबी है इसकी, ये भी बाहर नहीं आ रही। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे सही करना है। बहुत इजी है, आप खुद आराम से कर सकते हैं। सबसे पहले ऐसा करेंगे, ये लेंगे, ठीक है, हालांकि यहाँ पे एक स्क्रू है, मैं आपको दिखाता हूँ। शायद आप देख सकते हैं। सबसे पहले इसको खोलेंगे। फिर ये गियर शिफ्टर पूरा बाहर आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप देखें, ये लॉक है, तो ये लॉक अब काम नहीं कर रहा। तो इसको हम ऐसा करेंगे, चेक करेंगे WD-40 लगा के, क्योंकि स्टक हो चुका है। देखें, जैसे कि अब ये बाहर आ गया। और अब इसको देखें, तो अब हम ब्रेक का इस्तेमाल करेंगे। ब्रेक पकड़ के जैसे कि आप देख सकते हैं, इसमें जो लॉक काफ़ी, इसको साफ़ करने की ज़रूरत है, देख सकते हैं। तो हम इसको साफ़ करेंगे और वापस इसको लगा देंगे। चेक गाइस, मैंने ये नोटिस किया कि ये जो चीज़ है तो काफ़ी गंदा था, ये तो साफ़ भी हम करेंगे। और जैसे कि ये बिल्कुल बैंड हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो बैंड हो चुका है, जिसकी वजह से ये बीच में स्टक हो जाता है। तो इसको हम सीधा करेंगे, तो बिल्कुल ये सीधा ही होना चाहिए।
देख सकते हैं बिल्कुल अब ये फ्री हो चुका है। बहुत इजी है, स्टेप बाय स्टेप आप देख सकते हैं। अब हम इसको देखेंगे, चेक करेंगे। ये जो केबल है ये ओवर ड्राइव की है, अभी ये देख सकते हैं आप। तो ये हम बाद में, बिल्कुल इजी है ये भी। अब आप देख सकते हैं ये ऐसे ही मैंने फिक्स किया है। तो ये देखें अब ये लॉक काम कर रहा है। और जैसे कि आपने पहले देखा था गियर फ्री बिल्कुल शिफ्ट हो रहा था बिना ये लॉक को दबाए। तो वही है, आप देख सकते हैं। ये अब मैं चाबी निकालूंगा, ये चाबी निकाल ली, बिल्कुल ईजी। इसी तरह करना है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। और वीडियोस के लिए मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।